एक पुरानी लेकिन प्यारी कैंपर गाड़ी पहाड़ियों के किनारे खड़ी थी। सुबह की सुनहरी धूप में बच्चे उत्साहित होकर चाय की खुशबू लेकर बाहर आए। गाड़ी के भीतर छोटी छोटी बिस्तरियां, रंगीन तकिए और एक छोटा सा गैस चूल्हा था। रात में तारों की रोशनी में परिवार गिटार बजाकर गीत गाया। पतझड़ की हवा में गर्म सूप ने सबको गले से लगाया। कैंपर गाड़ी ने साहसिक यात्राओं की कई कहानियां सहेजी थी और हर रास्ता उसे और भी करीब कर देता था। सभी मुस्कुराते हुए नई सुबह का उत्साहपूर्वक स्वागत करते हैं हमेशा।